हेलो गाइस, क्या आप एक अच्छी स्मार्ट वॉच देख रहे हैं जो कि अफोर्डेबल हो और उसमें सारे फीचर्स हो? तो ये वॉच आपके लिए परफेक्ट रहेगी। ये है फायरबोल्ट की हरिकेन, जो कि राउंड डायल में मिलेगा और इसमें बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे। इसमें मेल और फीमेल ये दोनों ही यूज़ कर सकते हैं। इसमें सिर्फ स्टेप्स आप यूज़ करना है, चेंज करना है और अकॉर्डिंगली आप चूज़ कर सकते हैं। इस पे SpO2 मॉनिटरिंग मिलेगी, स्मार्ट हेल्थ ट्रैकर भी आपको मिल जाएगा और इसमें 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड्स भी मिल जाएंगे। IP67 वाटर रेजिस्टेंस भी है और सारे नोटिफिकेशंस आपको मिलेंगे जो कि आजकल स्मार्ट वॉच में मिलते हैं। 7 डे नॉर्मल यूज रहेगा, 15 डेज स्टैंड बाय रहेगा।